इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल के साउंड को एक्स्ट्रा लेवल पे कैसे बढ़ा सकते हो। उसके बाद आपका जो एक्स्ट्रा लेवल पे साउंड जाएगा तो नॉर्मल सी बात है कि फटेगा भी, तो वो फटना बंद करना और वॉल्यूम को नॉर्मलाइज़ करना कैसे करते हैं वो आपको बताऊँगा। सिंपल सी सेटिंग है, बस आपको अपनी सेटिंग ओपन करनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है वॉल्यूम। वॉल्यूम वाले ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पर वॉल्यूम पे क्लिक करना है। ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करके मीडिया वॉल्यूम लिमिट, इस पे क्लिक करके ये टॉगल को आपने ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद 100 डेसिबल पे आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपने आपका शटर डाउन करना है। शटर डाउन करने के बाद वॉल्यूम वाले यहाँ पर ऑप्शन पे आपने होल्ड प्रेस करना है। होल्ड प्रेस करने के बाद इसे डॉल्बी एटमॉस पे आपको क्लिक करके ऑटो पे क्लिक कर लेना है और लाउडनेस नॉर्मलाइजेशन इसे ऑन कर लेना है। ये वाला टॉगल जैसे आप ऑन करोगे, यहाँ पर आपका वॉल्यूम एकदम बैलेंस रहेगा, फटेगा नहीं। और ये वाली जो सेटिंग है 100 डेसिबल पे करने के बाद आपका मोबाइल 100% वॉल्यूम पे चलेगा, मतलब कि नॉर्मल जो वॉइस थी, नॉर्मल जो साउंड था मोबाइल का, उससे ज़्यादा आएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये हेल्पफुल लगा हो। थैंक यू सो मच। सब्सक्राइब करते हुए जाना और वीडियो को शेयर ज़रूर करना। थैंक यू।